बाबा साहब के प्रति ऋणी हो रहा है एक एक पल मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आज इतने दिनों बाद इतने वर्षों बाद बाबा साहब के प्रति कर्ज को हम कैसे उतारेंगे उस वक्त तो मैंने तय कर लिया था कि आने वाले समय में अगर कोई तानाशाही सरकार आके निर्दोष लोगों तो को जेल में डालेगी तो संविधान इसको बचाएगा साथ साथ भगवान के आशीर्वाद की बदौलत सच्चाई की ताकत की बदौलत और सबसे बड़ी चीज जो बाबा साहब ने जो सपना देखा था कि कोई तान शाही सरकार आएगी तो ताना शाही भरे कानून बना बना के जब नेताओं को विपक्ष के लोगों को जेल में डालेगी तो इस देश का वो संविधान जो बाबा साहब ने बनाया था उसकी आप दिल्ली उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया শুল্ক দপ্তরের কাণ্ডে তিনি গ্রেপ্তার হয়েছিলেন দীর্ঘ সতেরো মাস পর তিনি আস্তিয়ার জল থেকে মুক্তি পেয়েছেন এখন দেখা যাক রাজনীতিতে তিনি কীরকম পা ভাবের পা রাখেন ধন্যবাদ